सो फ्रेंड्स, यहाँ हुआ है इवनिंग का टाइम और मैं बना रही हूँ स्नैक्स में मूंग दाल और चने दाल मिक्स की वड़ियाँ। और यहाँ पे मसालदानी में कुछ मसाले ख़त्म हो गए थे तो मैं वही फिल कर रही हूँ। 7 बाय 7 सारे काम होते जा रहे हैं। नल में मैं ये अटैचमेंट लेके आई थी तो उसको भी अटैच कर दूँगी। और ये हैं मेरे प्यारे से लड्डू गोपाल जी, देख सकते हैं आप। काफ़ी बर्तन वगैरह धुलने में आसानी रहती है। और इसके साथ ही साथ रेडी हो गया है मेरा स्नैक्स। तो अभी चलिए स्नैक्स खाते हैं।